ये आ गया यहाँ से अन्नपूर्णा मुहिम। गुरु जी के दया से यहाँ पे दिखाया जा रहा है आप सभी को अन्नपूर्णा मुहिम में जो सूखा राहत मिलता है इसका ये आप देख सकते हो पूरा आइटम। ये 22 आइटम है यहाँ पे रखा गया है। परमात्मा जी की दया है। रोटी कपड़ा शिक्षा मेडिकल और मकान हर गरीब को देगा कबीर भगवान। यहाँ देखो कपड़ा है पूरे परिवार के लिए। यहाँ पे आप देख सकते हो ट्रीटमेंट मतलब इलाज मुफ्त भी किया जाता है जो कि बिल्कुल निःशुल्क है। दवा भी है देख सकते हो चिट्ठी रखा गया है। और यहाँ पे स्कूल को मतलब बच्चे के लिए पढ़ाई के लिए जो जूता ड्रेस वगैरह कॉपी किताब पेंसिल ये सब रखा गया परमात्मा की दया से। यहाँ पर लिखा हुआ है शिक्षा चिकित्सा कपड़ा रोटी कपड़ा चिकित्सा शिक्षा और मकान। समृद्ध कबीर ये सुदामा की महल समृद्ध सुदामा कबीर जी ने सुदामा का महल बना दिया। ये है महल परमात्मा की दया से ऐसे महल बना के दिया जाता है जिसमें एक ये देखो दिख रहा होगा बाथरूम है। ये रसोई हो गया किचन हो गया और ये बेडरूम हो गया। परमात्मा ने ऐसे दया बना रखी है 2 मंजिल का मकान बना कर देते हैं परमात्मा की दया से। और ये जो हादसा है ये अल्लूपुर गांव जिला पानीपत में पड़ता है जिसमें ये रवि नाम का जो व्यक्ति है उनका घर सिलेंडर फटने से जो क्षतिग्रस्त हुआ है एक दफ़ा पहले और ये बाद में नया मकान परमात्मा ने बना कर दिया है। और ये सारा सामान भी दिया है अलमारी टेबल कुर्सी गैस सिलेंडर बर्तन चावल रखने गद्दा दो खटिया दिए हैं परमात्मा ने पूरा व्यवस्था करके दिए हैं। बोलो सतगुरुदेव की जय। बंदी छोड़ कबीर साहब परमेश्वर जी की जय।